उन्नाव 2 साल में उखड़ने लगी। कानपुर लखनऊ हाईवे पर बनाई गई सड़क 92 करोड़ की लागत से कराया गया था विशेष मरम्मतीकरण का कार्य। NH 27 पर शहर के गगनखेड़ा चौराहे पर बनाए गए ओवरब्रिज की एक लेन रोक कर करवाया जा रहा कार्य। 1640 मीटर लंबे ओवरब्रिज पर करीब 64 करोड़ रुपए की हुए थे खर्च। साल 2021 में ओवरब्रिज बनाने का दिया था ठेका। 2024 बनकर हुआ था तैयार। ओवरब्रिज पर अभी से दिखने लगे लोहे के गाटर। जानकारी के बाद कई संस्था ट्रैफिक रोक कर करवा रही मरम्मत। कानपुर लखनऊ हाईवे पर गगनखेड़ा ओवरब्रिज का मामला।